السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آگے کی بات، میں ہوں علی سرور۔ آج کی سب سے اہم خبر، بزدل بھارتی فضائیہ کی ایل او سی کی خلاف ورزی، پاک فضائیہ کی بر وقت مؤثر کارروائی، بھارتی طیارے فرار۔ ہمارا جواب مختلف ہوگا، بھارت سرپرائز کا انتظار کرے، ترجمان پاک فوج۔ بھارتی میڈیا پر دکھائی گئی نام نہاد حملے کی ویڈیو 3 سال پرانی نکلی۔ عالمی برادری گجرات کے قصائی کو لگام دے بلاول بھٹو زرداری، جبکہ شہباز شریف فرماتے ہیں بھارت نے جنگ شروع کی تو دہلی پر پاکستان کا پرچم لہرائیں گے۔ بہت اہم خبر تھی جناب آج کی، ایل او سی کی خلاف ورزی۔ ایک طرف تو بھارت جمہوریت کا راگ الاپتا ہے، بزدل فوج ہندوستان کی، اور ایک بار پھر پیٹ پر چھرا گھونپا ہے ایل او سی کی خلاف ورزی۔ ایک بار پھر کی انہوں نے منافقت کا ثبوت دیا، پاکستان کی امن کی کوششوں کو ایک بار پھر دھچکا لگا ہے۔ پلوامہ حملے میں 40 بھارتی فوجی جہنم واصل ہوئے تھے، اب 7.5 لاکھ فوج موجود ہے کشمیر میں، وہاں کشمیریوں کی جد و جہد آزادی کو دبا نہیں سکا تو اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈوں پر اتر آیا ہے۔ اس پر ہم بات کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما قادر خان مدخل صاحب، بہت شکریہ آپ تشریف لائے۔ ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں پی ٹی آئی کے سینئر رہنما سربلند خان صاحب، بہت شکریہ جناب آپ بھی تشریف لائے ہیں۔ قادر خان مدخل صاحب، کیا کہیں گے؟ ایک تو آپ کی پارٹی کی جانب سے جو کہ ہونا چاہیے بالکل درست ہے، تمام سیاسی جماعتیں متحد ہیں، اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ آج تمام نہیں بیانات دیے ہیں اور سب ساتھ کھڑے ہیں، جیسے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے فرمایا کہ عالمی برادری گجرات کے قصائی کو لگام دے۔ سر کیا کہیں گے؟ پہلے تو بزدل بھارتی فضائیہ نے ایک بار پھر لائن آف کنٹرول کی خلاف ورزی کی ہے۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ یہ وہ قصائی ہے، یہ وہ دہشت گرد ہے گجرات کا، جس نے مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ستم کیا وہ پورا عالمی سطح پہ، اور اسی وجہ سے 11 سال تک مغرب اور امریکہ میں نے اس پہ پابندی لگائی تھی، واس کی انٹری۔ بدقسمتی سے ان لوگوں نے، ان دہشت گردوں نے یا ان اندو بنیا نے ان کو بنا دیا وزیر اعظم۔ اب الیکشن کا دور دورہ ہے، 4 ریاست میں وہ ہار چکے ہیں، اب اس نے کچھ ایسا کام تو کرنا ہے تاکہ یہ جسے تاثر مرسی ہو، ویسے ہی ہندو سٹیٹ ہے، سیکولر کون کہتے ہیں ان کو، جہاں مسلمانوں پہ اتنا ظلم ستم ہو رہے اس کو سیکولر، یہ تو نام کے صرف مسلمان نہیں، نہ سکھ محفوظ ہیں، سکھ محفوظ، نہ کرسچن محفوظ ہیں، نہ ہی دوسری برادری۔ تو ایسی صورتحال پہ جس شخص کے اوپر، جس دہشت گرد کے اوپر، میں تو دہشت گرد ہوں گا اس کو، جن نے مسلمانوں کا سر قلم کیا وہاں پہ، مسلمانوں کو زندہ جلائے گئے اپنے اسٹیٹ ریاست گجرات میں، تو ایسے شخص سے آپ کیا امید رکھ سکتے ہو؟ یہی رکھ سکتے ہو، یہ لیکن یقیناً اب افواج پاکستان، یقیناً پاکستان، چاہے حکومت پی ٹی آئی کی ہو یا کوئی بھی ہو، لیکن جہاں جاریت تو جا ہے ایک دہشت گرد ملک پاکستان کے اوپر یلغار ہو، میں یقین سے کہتا ہوں کہ پاکستان بھی 70 سال سے ان کا انتظار کر رہا ہے، 70 سال سے ان کی تیاری میں مصروف ہے۔ میں سمجھ رہا ہوں پاکستان کا جہاں پہلے بھی کشمیر کی یعنی جنگ میں جہاں بھی اس حوالے سے، میں یقین کریں دراندازی سود سمیت، اگلے پچھلے تمام قرضے اتار جائیں گے سود سمیت۔ یاد رکھے 1948 کو، اس سے پہلے قبائلی علاقے کے پشتون پاک فوج کے شانہ بشانہ تھے۔ آج بھی میں کہتا ہوں پختونخوا سے لے کے کراچی تک، اور کراچی سے لے کے میں کہتا ہوں اورمڑا تک، ایک ایک پاکستانی افواج پاکستان میں اس دشمن ملک کے ساتھ ہے۔ کیا انڈیا سمجھ رہی ان کی فوج زیادہ ہے؟ ہماری فوج یقیناً کم ہے، مگر یہ پورے جو 25 کروڑ آبادی ہے، یہ پورا پاکستانی فوج نشانہ بچانا ہوگی، انشاءاللہ لڑیں گے۔ سربلند خان صاحب، کیا کہیں گے؟ ایک تو ظاہر ہے جس طرح کہا ترجمان پاک فوج نے کہ ہمارا جواب مختلف ہوگا، بھارت کو سرپرائز انتظار کرے، اور ظاہر ہے بزدل فضائیہ پاکستان کی سرحدوں کی خلاف ورزی کی، اور جب ہمارے ظاہر فوج نے مؤثر بر وقت کارروائی کی تو اس کے بعد وہ اضافی بوجھ گرا کر بھاگ گئے، وہ جو کہ فوٹیج بھی ہم نے شروع میں پلے کی ہے، تمام چینلز نے پلے کی ہے، 2-3 درخت ضرور گرے ہوئے ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ علی آج کے پروگرام انوائٹ کرنے کے لیے، اور بڑا اہم ہاٹ ٹاپک ہے، پورے پاکستان میں اس وقت بڑی تشویش کی اور غم غصے کی لہر ہے۔ یقیناً ہر پاکستانی کا دل جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ دھڑک رہا ہے، ایمان کے جذبے سے سرشار ہے، پوری قوم ایک پیج پر ہے، اور پاک فوج جو ہے بالکل پرعزم ہے۔ میں سمجھتا ہوں انڈیا نے شیر کے منہ میں ہاتھ ڈالا ہے، ان کو سود سمیت ان کا قرضہ بھی واپس کریں گے، اگر ذمہ دار اسٹیٹ نہ ہوتے تو ان کو آج ہم سبق سکھاتے، آج دنیا کے نقشے پہ انڈیا نہیں ہوتا، یہ میں کہہ رہا ہوں، وہ بانگے دوہل کہہ رہا ہوں، اور میرے بھائی نے جو بات کی ہے بالکل سچ بات کی ہے کہ پاکستان افواج تعداد میں کم ہے، لیکن 22 سے 25 کروڑ عوام، ہر آدمی پاکستان پر جان دینے کے لیے، ہر سپاہی ہے جی، 22 کے 22 کروڑ سپاہی ہے، سپاہی روڈ پہ کھڑے احتجاج کر رہے ہیں، شرم آنی چاہیے ان کو،
उनके लिए तनख्वाहें नहीं है, उनको खाने के लिए नहीं है, मेडिकल फैसिलिटीज नहीं है, इनके फौजी, और हमारी फौजी देखकर कितने बावकार होते हैं, हर पाकिस्तानी फौज का मकरूआ चेहरा है जो मुसलसल बेनकाब इंडिया का, लेकिन इंडिया को इस बात का, अगर हम जिम्मेदार स्टेट ना होते तो यकीनन आज पे बड़े अहम दो तीन सवाल आ जाते हूं कि उसमें नोर को ये बात पावर करानी चाहिए कि हम एक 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 पेज पर बहुत अच्छा जस्टिस है तमाम सियासी जमातों का, उसमें नोन के सीनियर रहनुमा सेंटर सलीम जिया साहब भी टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी सलीम जिया साहब, आवाज आ रही है आपको? जी आ रही है। सलीम जिया साहब, आज जो कुछ भी हुआ, बुजदिल भारतीय फजाइया की एलओसी की खिलाफ वर्जी, आपने समझते हैं कि भारत ने एक बार फिर अमन का मौका जाया कर दिया? देखिये, वो तो असल से उसका काम यही रहा है भारत का, उसने तो बहुत सारी चीजें की हुई है, पाकिस्तान को तोड़ने का खुद वो दावा कर चुका है और उसे करके दिखाया है, उसको मानता भी है, इस शर्मनाक हकीकत को तस्लीम भी करता है, तो वो तो हमारा दुश्मन है, तो उससे तो किसी वक्त भी हर चीज की तवक्कु की जा सकती है। इस सब मरतबा भी उन्होंने किया है, बहुत बुजदिली से किया है, रात को आके किया है, और कुछ दरख्त वरख गिरा कर चले गए हैं और वहां जाके झूठे दावे कर रहे हैं कि जी हमने सर्जिकल स्ट्राइक किया है। सर्जिकल स्ट्राइक उनका बाप भी नहीं कर सकता, इतनी ताकत नहीं उनमें, इतनी उनमें सलाहियत नहीं है, और हमारी अफवाज जो है बिल्कुल चौकस है, उनकी हिम्मत नहीं है कि वो हमारी टेरिटरी के अंदर आके किसी तरह की सर्जिकल स्ट्राइक करें, और अगर इन्होंने कहीं गलती कर दी, इनको अंदाजा नहीं है कि इनको कितना बड़ा समाधान भुगतना पड़ेगा, अंदाजा नहीं है, शायद है भी तभी शायद इसलिए ज्यादा अमली तौर पर कुछ करते नहीं, भड़के बहुत मारते हैं, वहां उनकी मजबूरी है कि वहां पर इलेक्शन होने वाले हैं, मोदी साहब को इलेक्शन की पड़ी हुई, उसके चक्कर में वो उन्होंने वॉर मॉन्गरिंग शुरू की हुई है, वॉर हिस्टेरिया शुरू किया हुआ है, मीडिया को भी साथ मिला लिया है और वो लगे रहते हैं, लेकिन हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है, पाकिस्तान बहुत पुरअमन मुल्क है, पाकिस्तान ने कभी जहरियत नहीं की है, पाकिस्तान ने कभी इंडिया पे हमला नहीं किया है, जब भी ये चीज हुई है हमेशा भारत की तरफ से हुई है और उसको मुंह की खानी पड़ी है। मैं समझता हूँ कि ये ऐसा मौका है कि शायद भारत को अंदाजा नहीं है, तो हो सकता है कि अखबार पढ़ते हों तो यहाँ पर वो जो चपकरिश आपस में हमारी चल रही होती है उसको पढ़ते होंगे, उनको ये अंदाजा नहीं कि ये हमारा अंदरूनी मामला है, इसमें हम बहस मुबहस एक दूसरे से कर सकते हैं बिल्कुल, लेकिन जहां तक पाकिस्तान की सालमियत का ताल्लुक है, कश्मीर का ताल्लुक है, उसमें एक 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 पाकिस्तानी जो 22 करोड़ है वो एक पेज पर है। ये जो पुलवामा ड्रामा इनका अपना स्टेज किया हुआ था, क्योंकि अब बहुत सारे इनके हिंदुस्तान में अपने समाजी रहनुमाओं सियासी रहनुमाओं के बयान सामने आ गए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि जी ये 8 दिन पहले सबको मालूम था, आईबी की रिपोर्ट मौजूद है हिंदुस्तान पे, और ये अपना इस तरह के ड्रामे इलेक्शन के करीब स्टेज किए जाते हैं। आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, सिर्फ सिविलियन और सियासतदानों ने बयान नहीं दिया, उनके बाद जो पुराने सीनियर आर्मी ऑफिसर्स हैं उन्होंने इस हद तक बयान दिया है कि ये सारा भारत का खुद का किया कराया है, और ये सारा का सारा जाके मिलता है आने वाले इलेक्शन के हवाले से, ताकि वॉर हिस्टेरिया हो, लोगों को इकट्ठा किया जा सके और फिर वोट हासिल किए जा सके। लेकिन हमने तो हमारे बहुत बेहतर अंदाज में पाकिस्तान की तरफ से कि उनको मुतनबा कर दिया गया है, भाई अगर करोगे तो फिर बहुत बुरी तरह पछताओगे। अच्छा सलीम भाई साहब, ये जाहिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंजर खान साहब मौजूद हैं, कादर खान मंजर, सरबलन साहब पीटीआई के, सियासी जमातों के जानिब से किस तरह के जस्टर जाना चाहिए इस वक्त? माफ कीजिएगा, दोबारा सियासी जमातों के हवाले से बात कर रहा हूँ, तमाम सियासी जमातों का क्या जस्टर होना चाहिए, हिंदुस्तान को क्या पैगाम जाना चाहिए मुश्तरका तौर पर? मैं समझता हूँ कि इसके अलावा कुछ और हो नहीं सकता, कि जो बताया जा रहा है कि सबको उनको बिल्कुल एक बहुत वाजे प्रोग्राम जाना, वाजे आवाज जानी चाहिए, ज्वाइंट सेशन हमारा हो रहा है परसों, हमारा ज्वाइंट सेशन है सेनेट का भी, और सेनेट का और नेशनल असेंबली का, तमाम पार्टी उसमें शरीक होंगी, तमाम लोग उसमें होंगे, और वो एक मुश्तरका एलानिया जो जाएगा, मैं समझता हूँ कि उनके लिए अगर कोई कसर बाकी है तो उनको पता चल जाएगा, और सियासी पार्टी तो तमाम कायदीन। अच्छा बिल्कुल सही, बिल्कुल जरूरी भी, कादर खान मंदखिल साहब आपने समझते हैं वाकई जरूरी भी है पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास हो और मुश्तरका एक एलानिया जारी हो जिसमें सब लोग तमाम सियासी जमातें आपसी इख्तलाफात अपनी जगह पर, लेकिन जब मुल्क कौम की बात आएगी तो पता चले कि हम सब एक हैं। सलीम जिया साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं, इसके सिवा कोई चारा नहीं है, मुल्क तो हम है, मैं बार बार ये कहता हूँ कि जिसने अपनी औकात पहचानी हो तो पाकिस्तान से बाहर चले जाए, बिल्कुल पता चल जाए उसको क्या है, ये मुल्क है, जिसने हमें इज्जत दी है,
जो हम सुकून से रह रहे हैं, तो पार्लियामेंट के पास कोई चारा भी नहीं है। और मैं यकीनन आज जो मुख्तलिफ सियासी जमातों की जो बयानात आए, तो इनके कई पीटीआई से हमारे लाख इख्तलाफ हो सकते हैं, लाख इनकी पॉलिसी से हमारे इख्तलाफ हो सकते हैं, मगर कौमी काज के लिए पाकिस्तान की कीमत पर तो हम हर कदम बढ़ने के लिए तैयार हैं। और मुस्लिम लीग नून ने, पीपल्स पार्टी ने आज भी, और ये जो इजलास बुलाए जा रहे हैं ये भी मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का ही मुतालबा था कि ज्वाइंट सेशन का मुनक्किद किया जाए और उसे एक मैसेज जाना चाहिए दुनिया को। साथ साथ मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये ओएसी किस खेत की मूली है। सबसे पहले पाकिस्तान को इसकी जो है ना वो करना चाहिए, ये वो ओएसी है जो भुट्टो साहब ने उसको लगाम दी थी, लाया तक किस तरह वो किया था। लेकिन आज मैं समझ रहा हूं कि जो इंडिया एक हिंदू प्राइम फॉरेन मिनिस्टर को वो अपने गेस्ट के तौर पर बुला रहे, इनको शर्म आनी चाहिए। और मैं कहता हूं पाकिस्तान को बाइकॉट करना चाहिए, पाकिस्तान को ऐसे ओआईसी के ऊपर जो है ना लानत भेजनी चाहिए जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, और जिस तरह जुल्म हो रहा है पाकिस्तान और कश्मीरी नौजवानों के ऊपर, और ये उसको अपने नुमाइंदे के तौर पर। मैं कहता हूं कि इनका जो लोन शोन हो इनकी मुंह पर मारना चाहिए, नहीं जरूरत हमें, हमें जरूरत है अपने मुल्क की। हम भूखे सोएंगे, हम प्यासे सोएंगे, मगर अपने मुल्क से गद्दारी नहीं कर सकते। और मैं समझ रहा हूं कि पाकिस्तान को ओआईसी के इजलास में बिल्कुल शिरकत नहीं करना चाहिए, बाइकॉट करना चाहिए, उनको वाज़ा पैगाम देना चाहिए, या हिंदू के साथ हो, दहशतगर्द के साथ, या तुम एक मुसलमान रियासत के साथ हो। सरवलन साहब, आप भी ये समझते हैं कि सिर्फ इतनी एक चीज बहुत बेहतर अंदाज में, बहुत अच्छे अंदाज में हमने दो कई साहब ने बात कह दी है। और सिर्फ एक चीज की मैं जसारत करूंगा ऐड करने की, मुजाजे की, कि भारत तो ओआईसी का मेंबर ही नहीं है, ओआईसी का मेंबर स्टेट नहीं है। उसको उनके वजीर खारजा को बुला लिए, मैं समझता हूँ। तो सर ये तो इस्लामी ममालिक के ऊपर फिर देखा जाना चाहिए कि कहाँ तक एक्टिव हैं वो लोग, और पाकिस्तान से इस्लामी मुल्कों का आपस में कितना इत्तेहाद है। लेकिन ओआईसी का जो इस वक्त बयान यह चल रहा है सामने, वो कहते हैं जी दोनों मुल्क तहम्मुल का मुजाहरा करें। ओआईसी की जानिब से ये कौन है तहम्मुल का मुजाहरा कराने वाले यार, कि अपना काम करें। 0/0 आज तक मरा हुआ घोड़ा है वो, ऐसी तो कोई काम करके नहीं दिया कभी, कोई कश्मीर के मसले पर, कोई बॉस्निया के मसले पर, ये बर्मा के मसले के ऊपर, और जहां जहां मुस्लिम ममालिक मुस्लिम लोगों मुसलमानों के साथ जहां जुल्म जबर हो रहा होता है, एक मुजरमाना खामोशी इख्तियार की भी होती है। मैं बहुत एहतराम से कहता हूं, हालांकि उसमें अच्छे लोग भी होंगे, लेकिन मजबूरी तौर पर जो उनका जो क़यादत है वो बहुत कमजोर है, बहुत ही। तो आप ये समझते हैं कि जिस तरह कादर मंदखल साहब फरमा रहे हैं कि जी इसका बाइकआउट करना चाहिए पाकिस्तान? बिल्कुल दुरुस्त कहा, बिल्कुल दुरुस्त, ऐसे कोई शक नहीं, बल्कि जो उन्होंने दूसरी बात भी की, हमें तो लानत भेजनी चाहिए ऐसी जगह पर। वो तो एक ऐसे मुल्क देखे, वो मुसलमान मुल्क है यूएई, वो बुला रहा है भारत के वजीर खारजा को जो भारत मेंबर ही नहीं है वो ऐसी का, और उसको ला के वो एज अ गेस्ट ऑफ ऑनर उसको भी बुलाया हुआ है। तो ये तो अजीब व गरीब चीज है। मैं समझता हूँ हमें दो टोक अल्फाज में, या कहीं हमारी मेरा ख्याल लाइन ठीक नहीं है, या हमको हमारा सही पता नहीं है। मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया कि हमें बिल्कुल उनको बताना चाहिए कि वो उनकी औकात क्या है, उनकी हैसियत क्या है, और वो अगर हमारे साथ इस तरह का मजाक करेंगे तो फिर हम भी जवाब देंगे। सर लेकिन दोनों देखिए ममालिक के दरमियान सबसे पहले तो स्टेट्स के आपस के मफादात होते हैं, लानत तो इस तरह नहीं भेजी जा सकती। सब लोग क्या कहेंगे आप? हमें बुला रहे हैं इस बात की, जानते हुए कि देखो उन्होंने हजारों कश्मीरी मार दिए, हजारों मुसलमान मार दिए, और नस्ल कशी हो रही है वहाँ पर, तो और क्या कहेंगे उनको। हम जाकर इस्लामी ममालिक की जानिब से इसकी मजम्मत होनी चाहिए। एक बात जरूर है कि हम इसकी भी मजम्मत करते हैं अगर ओआईसी इंडिया को बुलाता है और इंडिया उनका मेंबर ही नहीं है, लेकिन हमें फोरम मिस नहीं करना चाहिए। ओआईसी हो या अक़वामे मुत्तहिदा हो या कोई भी फोरम हो, हमें फॉरेन पॉलिसीज को मजीद तेज करने की जरूरत है। और असल चेहरा आप ही चाहते हैं कि जी बॉयकॉट ना किया जाए? नहीं, ये फरमा रहे हैं दोनों पार्टी, हम बॉयकॉट की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं मुज़म्मत ना भेजी जाए। इस पर अपना इख्तिलाफी नोट भी पेश करें और अपना मौकफ ठोस पेश करें। क्या बात है, क्यों? आप मुसलमानों को बेच के मुज़म्मत कर लिए, क्या बात हो गई? क्या पॉलिसी है? पॉइंट तो है नहीं, पॉइंट नहीं है ये। असल में क्या है कि इंडिया तो उसकी तकरीर पूरी सुने बैठकर, वहां पर का पलंदा सुनना चाहिए बैठकर, वहां नोट अपनी जगह पर, क्योंकि अब ये सियासी बात करने का मौका तो है नहीं, वरना मैं क्या बात है सियासी ये सियासी बात थोड़ी है, पूरी कौम की जानिब से सरकार इलाके की बात क्यों बैठे उनको बता दे जवाब के पास रखो यार, क्या बात करते हो? ये तो सियासत नहीं है, ये मुल्क के मसाइल की सियासत नहीं। मेरी बात सुने, मेरी बात सुने।
आप हर फोरम जो फोरम मौजूद है इंडिया का दहशतगर्दी इंडिया का मकरू चेहरा दिखाएं। अगर आप घर बैठे रहेंगे किसी को क्या पता चलेगा, आप जाएं हर फोरम पे। इंडिया जिस तरीके से पाकिस्तान को इससे पहले आइसोलेट करता रहा है, अब पाकिस्तान इस पोजीशन में नहीं है। अभी पाकिस्तान का मौका बड़ा ठोस और जामे पूरी दुनिया इस वक्त मान रही है, हमें कोई चांस मिस नहीं करना चाहिए, अपनी फॉरेन पॉलिसी को बड़ा एक्टिव करना चाहिए। बात दुरुस्त है आपकी, और हम इसकी मुज़म्मत करेंगे और इस पे आवाज उठाएंगे कि ये किस तरीके से ओआईसी का मेंबर बना, ये बात हमें बतानी चाहिए पूरी दुनिया को, तमाम मुस्लिम ममालिक को कि ये किस तरह बना, इस पे आवाज उठानी चाहिए, फोरम पे जाके इस पे बात करनी चाहिए। कहां तक वैलिड पॉइंट है सलीम, जैसा इनका सरबलन साहब का? मैं तो खैर इनका इनका पॉइंट ऑफ व्यू है उसकी मैं कदर करता हूँ, लेकिन मेरा अपना एक मुशाहिदा है, मैं उस बात पर अपनी अटल हूँ। मतलब कोई भी प्लेटफॉर्म हो पाकिस्तान को जाकर अपना मौके पेश करना चाहिए या नहीं? वो तो ठीक है, प्लेटफॉर्म तो हो ना, ये प्लेटफॉर्म तो नहीं है, ये तो एक अजीब गरीब चीज है जिसमें घोड़ा का मुझे बताते हैं कि इन्होंने मुसलमानों के लिए किस जगह कोई मुस्बत कोई बेहतरी का काम, सही कह रहे हैं, आज तक कोई बेहतरी का काम नहीं हुआ, बेहतरी का काम नहीं हुआ, लेकिन एक फोरम जरूर है, इसको बेहतर करने की जरूरत है। कोई फोरम तो है ना वाईसी, आप इससे भी इनकार नहीं कर सकते ना भाई, क्या वो है? अच्छा जी, फोरम से इनकार नहीं है, लेकिन फोरम ने कोई काम भी तो करके दिखाया होगा। हाँ, ये आपका सवाल सही है, एक सवाल आपका ठीक है, ये मामला चल रहा है बर्मा सलीम जिया साहब, ये सवाल आपका ठीक है, बिल्कुल साहब, नहीं मेरे उम्मीद ना रखे उससे, जब उन्होंने आज से बोस्निया के लिए कुछ नहीं किया, कश्मीर के लिए हम एज ए मुस्लिम मुमालिक एज ए मुस्लिम मुल्क हम उसके मेंबर है, अगर हम बेहतरी की बात नहीं करेंगे तो कौन करेगा? ये मुस्लिम का नाम तो इस्तेमाल ही ना करो, एज ए मुस्लिम ये मुस्लिम है, मुस्लिम का एक फोरम है ना भाई, मेरी बात सुनो, अब ये बात आगे बढ़ जाएगी, ये किन लोगों का टोला है, ये किन एजेंटों का टोला है, सबको पता है अच्छी तरह। सर मुस्लिम की बात नहीं है, रियासतों के मफादात होते हैं, फोरम को अच्छी तरह मैसेज जाएगा कि अपने मफाद होते हैं, आप मुस्लिम समझ के तमाम बातें करते हैं, मुस्लिम रियासत के मफाद नहीं होते अपने, हम अपने मफाद का मेंबर नहीं है, है ना, तो ये कह रहे हैं मुर्दा घोड़ा है, कोई फायदा नहीं हुआ, इंडिया है या नहीं है ना, तो फिर क्या से बुलाया जा रहा है, उनसे सवाल करेंगे ना, एहतजाज बायकॉट नहीं बनता, एहतजाज बायकॉट बनता है नहीं बनता, मेरी ये जाती राय है कि बायकॉट बेहतर नहीं है, हमें जाके वहां आवाज उठानी चाहिए, इस बात पर आवाज उठानी चाहिए, इस पे आप बहुत सारे ऑप्शन के सीनियर रहनुमा हमारे साथ थोड़ा सा ब्रेक ले लें, ब्रेक के बाद फिर यहीं से आगाज करेंगे कि ओआईसी का जो किरदार है उस पर बात करेंगे, और इस वक्त मुल्क में जो सूरत हाल है उस पर बात करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद कहीं भी जाएगा हमारे साथ रहेगा। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद, हम बात करें बुजदिल भारतीय फिजाइया के एलओसी की खिलाफ वर्जी और पाक फिजाइया की बरवक्त मौसर कार्रवाई, भारतीय तैयारे फरार, भारत ने एक और अमन का मौका ज़ाया कर दिया, पाकिस्तान को अब क्या करना चाहिए? तमाम सियासी जमातों ने एक मुश्तरका तौर पर जिस तरह मजम्मत की, और जिस तरह खास तौर पर बयाउल भुट्टो जरदारी साहब का बयान आया और शहबाज शरीफ साहब का, जो कि बहुत ही खुश आइंद भी है और दुनिया में एक अच्छा जस्टर और पैगाम जाता है, अगर हम बात करें सियासी हवाले से पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है, तो वहाँ अगर हम बात करें जो बेपनाह मसाइल हैं, मुख्तलिफ सियासी जमातें जो इक्तदार में हैं वो हल नहीं कर पा रही, आगा सराज दुरानी साहब की गिरफ्तारी के खिलाफ मुजाहरा किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, हैरत अंगेज बात है कि जो शख्स करप्शन में पकड़ा जाए उसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बाहर निकलते हैं, न सिर्फ सारे लीडरान, उसके लिए मुजाहरा भी होता है उसको, इससे पहले हमने देखा शर्जील इनाम अहमद साहब को सोने का हार पहनाया गया जबकि इन्हें फूलों के हार पहनाए जा रहे हैं। कादर बंदोखेल साहब, जो जितना बड़ा करप्शन का इल्जाम उसका उतना ही बढ़कर आगे इस्तकबाल आप लोग करते हैं, इस तरह की मिसालें क्यों कायम कर रहे हैं आने वाली नस्लों के लिए आप लोग, कि जिसके ऊपर करप्शन का इल्जाम हो मजम्मत ना करें चले आप उसकी, कम अज कम इस तरह की उस हार पहनाना ताज पहनाना। देखिए ये तो बात की बात है, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि सिर्फ आगा सिराज दुरानी की बात नहीं है, सिर्फ डॉक्टर आसिम की बात नहीं है, आज हमारे कारकुन पीएस 115 के एक हफ्ते से जो है ना उसको नामालूम अफराद ने उठा लिया, ठीक है, फैसल बलोच को। सवाल यह है कि हमारे ये कहना है कि देखिए मैं एक कानून के तालिबे इल्म हूँ जिसके ऊपर जुर्म हो, आगा सिराज दुरानी मेरे ख्याल में पाकिस्तान की तारीख में ये पहला वाक्य है कि सिटिंग स्पीकर असम्बली को जो है ना, और इस तरह
इस तरह गिरफ्तार किया जा रहा है कि सिंध में मौजूद है रोजाना या मौजूद है घर रहे, जब वो इस्लामाबाद किसी विजिट पे चले जाते हैं और वहीं से अरेस्ट कर लेते हैं। अब ठीक है, अरेस्ट कर लिए, आपको कानूनी इख्तियार दे दिए कि आप अरेस्ट करें, करो ठीक है। शहबाज शरीफ को भी आपने धोखे से बुला के बुलाए किसी और केस में गिरफ्तार, किसी और केस में तकलीफ है। देखो मुझे जाती इख्तलाफ शहबाज शरीफ साहब से है सियासी, मगर ये कोई तरीका तो नहीं है ना। अच्छा चलो, तरीका भी अब नैब को हम बताएंगे, जिनके ऊपर इल्जाम हैं करप्शन के, जिनको पकड़ा जाना है बिल्कुल बताएंगे जी, हम बताएंगे हमें किसे पकड़ा जाए जी, हम बताएंगे, हम से पूछो कौन बताएंगे। हाँ हम, हमें पता है कानून नैब तीन अंडर में 2008 से 2013 तक कर लेते हैं उनका, हम सिखा देंगे इनको कानून, मेरी बात नैब को आप सिखाएंगे, बिल्कुल सिखा देंगे। चीखे क्यों मार रहे हैं आप, सिखा देंगे। अभी तो एक गिरफ्तारी हुई, चीखे मारना शुरू कर दी FIA ने, 2 महीने में केस निपटाना है सर, 8 दिन रह गए। अब आप बोलने देंगे तो मैं जवाब दूं। देखिए आगा सिराज, जरा मैंने कहा ठीक है कानून में जो है इसको गिरफ्तार चाहे धोखे से करो जिस तरह से करो ठीक है, आपने कर लिए, बारी इनकी भी आएगी, बेफिक्र हो जा। सवाल ये धमकी दे रहे हैं आप, बारी इनकी भी आएगी, क्या मतलब? बिल्कुल धमकी दे रहा हूं, इसका मतलब गवर्नमेंट में आप आ जाएंगे कल तो उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे आप? नहीं किया, इसीलिए सिंध में पुलिस कार्रवाई नहीं करती, आप बाद में उनसे इंतकाम लेते हैं, आपकी बातों से जाहिर हो रहा है। देखिए सबसे पहली बात यह है कि जो बोएगा वो काटेगा, ठीक है। तो आपने जो बोया वो काट रहे हैं, आपने करप्शन किए पकड़े जा रहे हैं, ठीक। अब सुन लो अगला जुमला सुन लो, आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी पे मैं पीपल्स पार्टी का कोई वर्कर को कोई एतराज नहीं है, ठीक है, जो कानून का सामने करेंगे। सवाल यह है कि 7 घंटे से ज्यादा आपने उनकी लेडीज को यह कमाल बनाया, लेडीज का नाम आया हुआ है उनके नाम पे, कितने प्लॉट्स हैं, कितनी गाड़ियां हैं, तफ्तीश ना करें। अब आप आज आपको इतराज हो रहा है यरगमाल बना लिया, कराची शहर में सैकड़ों घरों में पुलिस छापे मारती है, लेडीज को यरगमाल बनाती है, जिस तरह बिल्कुल किसी के एक के घर पे आपने जाके बात नहीं की। मैं कहता हूं आज हमदर्दी हो गई, आगा सिराज दुरानी आसमान से उतरे हुए कोई अवतार है, जो बाकी लोग सारे रियाए हैं आपके, आप बादशाह सल्तनत कायम करना चाह रहे हैं पाकिस्तान में, कराची में सैकड़ों हजारों सियासी कारकुनान के घरों में पुलिस छापे मारती है, इससे बदतर रवैया होता है। खत्म हो गई बात की आपने, खत्म उसमें क्यों नहीं बात की, मुजाहरा करें उसमें भी, मुझे बोल उसमें मुजाहरा क्यों नहीं कर रहे। मैं बोलूं सर क्या बोलेंगे इस पे आप, मैं ये भाई का मुजाहरा ना करें, ईमानदारी की बात करें, होगी खत्म बात आपकी। अब सुन ले, सैकड़ों की तादाद में मिसिंग पर्सन के केसेस मेरे पास चल रहा है कादर खान मंदो खेल ट्रस्ट के जरिए, फैसल बलोच के घर आज मैं गया हूं अपने साथियों समाज, नहीं एक नहीं मैं मिसाल दे रहा हूं, इतना बड़ा नाम अली रजा अब्दी शहीद, क्या हुआ उसके, पकड़ लिया आपने? मुझे एक बात, निमरा बेग, मुझे एक बात, कितनी बातें करूं सर आपसे, मुझे एक बात बताओ, कितनी बातें करूं, लड़का है 3 शहीद, क्या वो सही हुआ है? सबसे ज्यादा कारकर्दगी बताए ना, मैं तो कारकर्दगी की बात कर रहा हूँ, आवाज करके साइड पकड़ ले, मैं तो कह रहा हूँ बाहर मुजाहरा करें ना, जिसे आगा सिराज दुरानी की तकलीफ इतनी ज्यादा हुई आपको कि जनाब बहुत अहम आदमी था, बाकी मुल्क में रहता ही कोई नहीं सर, आप सर बुलंद था, इस रवैये के बारे में क्या कहेंगे, इस रवैये के बारे में आप क्या कहेंगे, सर बताए और मैं ये बता रहा हूँ सर, चैनल से परसों गया था वहां पर ये बात की है, हमेशा 2000 रुपए का चोर जो है वो जेल में सड़ रहा है। मेरी बात आपने 60 अरब रुपए जो खातून लेके भागी है दुनिया में, उसके साथ तो करो, वो आसमान से उतरी है जो है आपके, आपकी मेरी बात सुन, और ये तो बैन इनकी 150 दफा के ज्यादा, इनकी बैन 60 अरब रुपए पाकिस्तान में है, भागा नहीं पाकिस्तान में, इनकी वालिद मोहतरम करप्शन पे निकाले गए, ये नहीं बता रहे हैं, आपकी गवर्नमेंट 2 बार खत्म हुई है वो भी बताए, मेरे बयान मैं सुन नहीं जाना चाहता, गवर्नमेंट भी 2 बार करप्शन पे निकली, आपने बात रही है गिरफ्तार क्यों किया, अगर आप मुझे जवाब नहीं बोलने देंगे तो मैं चला जाता हूं, दिया सर आपने उनको बात करें ना, सुन ले मेरा सवाल, गिरफ्तारी के फौरन बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस, मैं आपको नहीं बोलने दूंगा, नहीं नहीं मैं आपको नहीं बोलने दूंगा, गिरफ्तारी फौरन प्रेस मेरी बात सुनेंगे आप, इनको इस बात को रियलाइज करना चाहिए, तकलीफ है अच्छे लोग हैं, करप्शन को डिफेंड न करें, वजीर दिफा डिफेंड हैरान हूं आपका, आपका जरदारी करप, जरदारी का वालिद साहब क्या कर रहे थे बताएं मुझे, उन्होंने पाकिस्तान तोड़ने की बात की है, करप्शन कोई करप्शन नहीं, सब झूठ के बारे में, सब झूठ है, पता नहीं क्या क्या बोला, मैं नेशनल टीवी चैनल पे बता नहीं सकता,
आपको तो आप मुझे अलीम खान ने इस्तीफा दे दिया अपनी वजारत से। आप अनिल का जवाब दें हमें, आप वो आपकी दूसरी जवाब दें। आप सरकारी साहब को डिफेंड कर रहे हैं, ये तो मेरे को न करने वाली बात है भाई। को अली मकान से कंपेयर करें, वो सकी बहन है भाई, वो सकी बहन है, करप्शन वाले उसे बहन है ना, अरे नहीं क्या मॉडल उसे मारा क्या लेना बहन है तो क्या क्या लेना भाई है क्या लेना। आप बताए वो पार्टी को कोई ताल्लुक नहीं है वो, आप मुझे बताए। लेकिन डेढ़ सौ से ज्यादा दफा आयान अली बाहर गई है, करोड़ अली मखान की बात कौन टिकट खरीद के देता रहा, अली साहब के भाई साथ जाया करते थे, सबको मालूम है। आगा सिराज दुरानी हो या इनका सीएम साहब आने, सीएम साहब जो है वो भी नेप के केस में, मंजूर हसन साहब का नाम भी आ रहा है, अपनी बात मंजूर हसन साहब के है, सीएम की बात करो, सारे शोरो साहब का नाम आ रहा है, मतवक्को गिरफ्तारी के शर्जील अना मेमन को इन्होंने सोने के वो ताज पहनाए, इन्होंने अपने तमाम मिनिस्टर जो करप्शन के केसेस में, क्यों करप्शन के केस में यार, कोई और केस नहीं है आपके नहीं, आप इतने आप तो वजीर आप, नहीं है। आपने 11 साल हुकूमत की है और 10 बसें नहीं दे सके, आप एक K4 का प्रोजेक्ट, आप पानी में पानी को कराची पानी के लिए तरस रहा है, ये जो ना पानी ये, में ये कर रहा है पाकिस्तान के दुश्मन, 10 साल में पाकिस्तान के दुश्मन करके दबाए ना, ये पाकिस्तान के बात जो कर रहे हैं उन्हें करने दे, पाकिस्तान के दुश्मन है, ये दुश्मन है, इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे हैं सर, ये इतना बड़ा इल्जाम आपने दुश्मन साबित कर रहे हैं इसको, ये पाकिस्तान के दुश्मन है, आपकी करप्शन में बात कर रहे हैं तो दुश्मन है, आज इंडिया के साथ जो प्लेस चल रहा है ये बदले में जा रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में क्या हुआ, इनके कारण को पूछ नहीं रहा, इनके करोड़ों रुपए गए पाकिस्तान का दुश्मन, हां पंजाब में इसके भाई पाकिस्तान को देने वाला इमरान खान है, लेने वाला सरदारी है, पाकिस्तान को इज्जत देने वाले इमरान खान लेने वाले सरदारी, एक नशे मुझे बताए पाकिस्तान का, कोई नहीं, खुले आम जलसे में उसने शराब पी और नाचते रहे, इसके आप डिफेंड करेंगे, खान साहब के खिलाफ लाएं कोई सबूत, लाएं कोई सबूत, भाई फुटेज निकाल के मैं आपको देता हूं, जलसे में इस्लामाबाद के जलसे में वो नाचते रहे और शराब पीते रहे यार, डाकू मानो आप किसे डिफेंड कर रहे हैं, हम आपकी इज्जत करते हैं, लेकिन इसको आप डिफेंड कैसे कर सकते हैं, करप्शन को डिफेंड करें, करप्शन को ना करें, अपनी पार्टी से लोगों को लेकर आए शफाफियत के साथ, आप सुन तो लेना मुझे, जिस शराब की बात करें उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं मौजूद था, पीछे खड़ा है, नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं, जलसे में की बात नहीं हो रही, जलसे में भाई वो टैबलेट दे रहा था मेरे सामने, पानी हमने पीछे से वो बोतल ला के दी, उसने रख दिया पूरा फट भी, लेकिन तुम किस के आदमी की मेरी बात सुन, तुम किस बात करेंगे, तुम्हारा प्राइम मिनिस्टर नशई जिनाकार, ये सारी किताबें दाम में लगाए सर, सर प्राइम मिनिस्टर है सर, ये नशे की इंजन है, सारी बातें कर रहा है, बात करें हमले ना करें, जाती हमले ना करें, सरदारी साहब मैं भी बोल सकता हूं, शादी हमले ना करें, मैं देश से आपसे ज्यादा बोल सकता हूं, लेकिन मुझे ये जाती हमले ना करें, जाती हमले, ये जो शराब की बातें कर रहे हो, आजम पाकिस्तान भी कर रहे हो, पाकिस्तान के आप निकल रहे हो, आप ये रियम खान कह रहे हैं, मैं ये कह सकता हूं शराब का कहा है, मैं और भी कह सकता, लेकिन मुझे नहीं है तो आप क्यों करप्शन में बात करें ना, मुझे बात करें, मुझे बताएं अपनी जरदारी साहब का कौन, ठीक है अलीम खान की बात कर रहे हैं, अलीम खान साहब पकड़े गए, अलीम खान 7 अरब रुपए बार कैसे ले गए, मनी लॉन्ड्रिंग का ये बड़े चर्चा है ना इनके, मनी लॉन्ड्रिंग ये अलीम खान के, चलो इनके बड़े उनके कारखाने, आप सिर्फ ये बात बताइए 7 अरब बार कैसे चले गए, आजाद इदारा है, बाबर आवान के खिलाफ रेफरेंस दाखिल हो चुका है, क्यों गिरफ्तार नहीं हो रहा है, वजीर आला वजीर दिफा जो उनका उसके खिलाफ नेब इंक्वायरी, नेब के तर्जुमाने बताएंगे आपको सर, वो सियासी जमानत का कारकुन है, मैं बता रहा हूँ, सवाल किससे कर रहे हैं, कर रहा है नेप, आपने जिस तरीके से इस्तेमाल किया ना पॉलिटिकल टूल, वो नहीं है हमारा, कोई काम नहीं, अलीम खान पकड़ा गया जेल में भाई, नमूने के तौर पर पकड़ा गया, मैं कोई नमूना नहीं है भाई, हमारे पे कोई ऐसा एलिगेशन नहीं है, आप लोग करप्शन के मुजद्दिद और बानी है, आप लोगों ने अरबों खरबों के करप्शन सिलाई मशीन वाली पैसे आपके गए कारखाना था सर, अंडरग्राउंड सिलाई मशीन नहीं बना, पैसे आपके चले हैं 60 अरब रुपए, भाईजान उसका वो किसी हुकूमत के ओहदे पे नहीं रही है, कूपी जो ना वो किसी भी हुकूमत के ओहदे पे नहीं रही है, अंदाजा कीजिए, ये एक सवाल सर बड़ा अहम है, खुर्शीद साहब आज फरमा रहे हैं बहुत ही अहम बात, जिसके बारे में जरदारी साहब का नवाज शरीफ के बारे में कहा था ये नासूर हैं, आज खुर्शीद साहब फरमा रहे हैं खुदा ना खास्ता नवाज शरीफ को कुछ हुआ तो हुकूमत बच नहीं सकेगी, तो क्या मतलब इस बात का, इस मतलब ये है कि जहां मैंने गिनवा है इनके बहुत सारे लोग जिनके खिलाफ, वो तो पेट फाड़ के पैसे निकाल रहे थे, आज माशाल्लाह एक ही पेज पे वो मुरादी करप्शन के लिए ताज बनाते हैं, दोनों के करप्शन के केसेस हैं, जरदारी साहब पे भी,
इनकी पूरी हुकूमत पे भी है, नून लीग पे भी, नून लीग के तमाम उजरा पे, और बड़े स्कैम है पनामा लीग से आपके ऊपर नहीं है। नहीं, हमारे पास जाकरानी को एजाज, जाकरानी सही है ना, मुशीर नहीं करेंगे। मुझे बताओ, एक हमने की है आपकी पार्टी के, इमरान खान साहब पे इल्जाम है, महमूद खान करप्शन का तो नहीं है ना, कौन से करप्शन में क्या केस आता है, नेप में कौन, आप बताए कैसे केस हुआ, हेलीकॉप्टर केस है मेरे भाई, अरे हेलीकॉप्टर भी इस्तेमाल किया, 28 लाख रुपए का केस है, करप्शन का ही ना वो, हाँ नहीं भाई, नेप नहीं, वो हेलीकॉप्टर एक स्कैंडल हेलीकॉप्टर का है, स्कैंडल नहीं है, एक प्रोग्राम के इनॉग्रेशन के गए थे, अगर एतराज कर सकते हैं आप, लेकिन ये जस्टिस को इन्होंने क्रिएट किया है ना, इसको करप्शन नहीं कहते। तो कोई मिसाल बनाइए आप कि जिसके ऊपर इल्जाम होगा उसको अरबों रुपए अपने जेब में डाल रहे हैं, आप मिसाल बना दे, आप मिसाल बना देना जिसके ऊपर करप्शन का इल्जाम हो, नैब का केस हो, उसको वजीर ना बनाया, वजीर ना बनाया। देखिए जी, हमारे पास जितने भी लोग हैं, आपने किया ये एक एजाज जाकरानी को, एजाज जाकरानी का नोटिफिकेशन जारी हुआ, मुशीर बनाया है वजीर आला सिंध ने, इस पर आपके गवर्नर साहब ने एतराज 2 महीने से लगाया हुआ था कि जी इसके ऊपर करप्शन के इल्जाम आते हैं, मुशीर ना बनाया जाए, जिसको आज नोटिफिकेशन जारी करके बना दिया सिंध हुकूमत ने, उस पर क्यों आप चाहते थे ना बने, करप्शन के इल्जाम आते हैं तो गवर्नर ने अपना मुशीर बनाया, हमारा कौन सा बंदा, देखो जी उसने कहा मेरे मुशीर लगाओ तो मैं कर दो, अब मुझे गवर्नर स्टैंप होता है उसके ऊपर, कानून में आईन में लिखा हुआ क्लियर कि अगर कोई असेंबली से कोई बिल पास हो जाए गवर्नर के पास जाए तो गवर्नर अगर उसको रिजेक्ट कर ले तो ये दोबारा असेंबली में आता है, उसको दोबारा रिव्यू किया जाता है, और दोबारा भी अगर वो भेज दे तो गवर्नर के पास कोई इख्तियार नहीं है, अगर वो 10 दिन के अंदर साइन ना भी करे तो ऑटोमेटिकली वो बिल पास हो, ये भी उन्होंने बहुत सारे काम किए। अब मुझे बताओ कि अगर जाकरानी को पीपल्स पार्टी मुशीर बनना चाह रही, जो एक तरीकाकार है कि सीएम एक समरी बेचते कितने इल्जाम आपके पास, साफ सुथरे लोग नहीं है इनके पास, हमारे पास पे कौन सा इल्जाम है, इल्जाम है ना उसने वाला आपको पता ही नहीं है, 80 करोड़ तो नहीं है ना भाई, उस पे साबित तो नहीं हुआ, इनके साबित क्यों हुआ, जरदारी साहब साबित क्यों हुआ, ये तो भाई इन बच्चे से भी पूछ लो, एक दूध पीते बच्चे से भी पूछ लो कि भाई करप्शन कम, भाई है करप्शन, करप्शन है तो करप्शन है ना, आप मुझे बताएं, आप मुझे अली खान बंद है, ये खान के खिलाफ चल रहे हैं, अदालतों पे असरअंदाज होते रहे, इन नेप पर असरअंदाज होते रहे, लेकिन ये जो हुकूमत है आज से 8 दिन के बाद एफआईए 2 महीने पूरे हो जाएंगे जरदारी साहब के हवाले से, अगर क्यादत आपकी गिरफ्तार होती है तो फिर क्या सड़कों पर आएगी पीओ पार्टी, ठीक है, या सीट पावर है नहीं, आप खामोश बैठ जाएंगे, ठीक है, इससे पहले क्या जरदारी से गिरफ्तार नहीं हुए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप बताइए जी क्या आपको लग रहा है कि क्यादत जाने वाली क्या है? उसको 11 साल तक रगड़ा नहीं दिया, करप्शन के मैं समझ सारे के सारे नेक्सस इनके मुलविस हैं, ओमनी ग्रुप में जितने भी नाम है ये गिरफ्तारी इनके मुताबिक, बहुत जल्द गिरफ्तारी मुताबिक, बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम, करता हूं पसंद के लिए सर्वर और मेरी टीम को दीजिए इजाजत, मौलाना इकबाल।